आजकल के बच्चों में ये डिसऑर्डर बहुत देखा जाता है। आप एज ए गार्जियन अलर्ट हो जाना चाहिए। आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके बच्चे को ईटिंग डिसऑर्डर है? कुछ लक्षण से आप पहचान सकते हैं कि आपके बच्चे को ट्रीटमेंट की जरूरत है। आइए जानते हैं, क्या आपका बच्चा ज्यादा खाता है या कम खाता है? क्या आपका बच्चा खाने को स्किप करता है या कम खाना खाता है या खाने को छिपा देता है? तो हो सकता है कि आपके बच्चे को ईटिंग डिसऑर्डर है। क्या आपके बच्चे की स्किन रूखी हो गई है और वो पतला हो गया है? उसको हेयर फॉल हो रहा है या टीथ प्रॉब्लम से गुजर रहा है? तो उसे डॉक्टर को जरूर दिखाइए। हद से ज्यादा एक्सरसाइज करना, बार बार वजन देखना भी ईटिंग डिसऑर्डर के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे किसी भी सिम्टम्स को नजरअंदाज ना करें और समय रहते एक्सपर्ट से कंसर्न करें, क्योंकि ईटिंग डिसऑर्डर एक मेंटल डिसऑर्डर बन सकता है।